Good morning, students. How are you? Open your English reading book. Find out your book page number 26. तो बेटा जैसे कि हमारे साउंड ऑफ ओ चल रहे हैं, तो ये ऊपर वाले हमने कर लिए थे और अब ये हम करेंगे ओ पी ब्लेंड। ये क्या है? सी आगे लग गया, ओ पी क्या बन गया? ओप। सी का क्या बनता है? फोनेटिक लेटर क्या होता है इसका? सी का बनता है कै। सी ओ पी कोप। कोप मीन होता है पुलिस। एच ओ पी होप। एच का बनता है होप। होप मीन कूदना। पी ओ पी पोप। पोप मीन होता है पॉप। टी ओ पी टॉप। टॉप होता है ऊपर। एम ओ पी मोप। मोप मीन झाड़ू। सी ओ डी कोड। कोड मछली होती है। जी ओ डी गॉड। गॉड होता है भगवान। एन ओ डी नोड। नोड मीन होता है नींद की झपकी लेना। एच ओ डी होड। होड मीन होता है शाबड़ी होती है जो। पी ओ डी पोड। पोड मीन होता है फली। आर ओ डी रोड। रोड मीन छड़ी। बी ओ डब्ल्यू बो। बो मीन होता है धनुष। एल ओ डब्ल्यू लो। लो मीन कम। आर ओ डब्ल्यू रो। रो मीन पंक्ति यानी कि लाइन। एच ओ डब्ल्यू हाउ। हाउ मीन कैसे। एन ओ डब्ल्यू नाउ। नाउ मीन अब। सी ओ डब्ल्यू काउ। काउ मीन गाय। दिस इज ए पॉट। यह एक घड़ा है या मटका है। द पॉट इज हॉट। पॉट यानी कि मटका क्या है? हॉट है, गर्म है। द हॉट पॉट इज अंडर द कोट। हॉट पॉट मतलब जो गर्म मटका है वो कहाँ है? अंडर द कोट यानी कि चारपाई के नीचे है। तो आगे है पेज नंबर 27। ये एक्सरसाइज है, आपने करनी है। जैसे लुक एट द पिक्चर्स। पिक्चर्स को देखो एंड फिल इन द ब्लैंक्स विद द करेक्ट वर्ड। जो फिल इन दिए गए हैं, ब्लैंक्स दिए गए हैं, यहाँ पर आप क्या फिल करोगे? करेक्ट वर्ड इन दोनों में से जो ब्रैकेट में दिए गए हैं। ए डॉग बार्क्स एट द टॉय या बॉय। किस पर कुत्ता भौंक रहा है? डॉग बार्क्स एट द, किस पर भौंक रहा है? बॉय, लड़के पर। तो यहाँ आएगा बॉय। ए बॉय सेट ऑन द हॉट या कोट। कोट पर बैठा है चारपाई पर, तो यहाँ क्या आएगा? सी ओ टी कोट। ए टॉप इज ऑन ए पॉट। ये पॉट है तो यहाँ पर क्या आएगा? पॉट। टॉप कहाँ है? मटके पर। ए बॉय हैज़ ए, क्या खा रहा है जो बच्चा? उसके पास क्या है? कॉर्न, मक्की है इसके पास। ए बॉय हैज़ ए कॉर्न। बॉय के पास क्या है? कॉर्न। सी ओ आर एन, कॉर्न। ए बिग, ये क्या है? लॉग। एल ओ जी, लॉग। ये बड़ा क्या है? लॉग। ए कोड इन द पॉट या हॉट। पॉट में है ये कोड। कोड मछली होती है एक, तो यहाँ क्या आएगा? पॉट। तो बच्चों यहाँ तक आपने अच्छे से करना है। थैंक्स एंड हैव अ नाइस